अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं दादा होम्योपैथ डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक, इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा से। आज की हमारी होम्योपैथिक रेमेडी का नाम है ग्लाइसरीनम। ये मरासमस पर बहुत जबरदस्त काम करता है। उर्फ आम में जिसको हम सोकड़ा कहते हैं, वो बच्चों में हो जाए, वो नौजवानों का जिस्म सूख जाए, वो बुढ़ापे के अंदर कोई ऐसा मामला बन जाए तो ग्लाइसरीनम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जबरदस्त रिजल्ट रखती है। जबकि दिमाग भी सूख जाए और जिस्मानी तौर पर भी मरीज इंतहाई लागर और कमजोर हो जाए तो इसके बहुत जबरदस्त रिजल्ट हैं। इसी तरह शुगर के जो मरीज हैं, बहुत अरसा से शुगर के साथ जंग कर रहे हैं और जंग करते करते खुद ही हार गए बेचारे। उनके जिस्म के तमाम आजाद सुन्न हो रहे हैं और वो उनको पता नहीं चलता क्या करना है और जिस्म उनका सूख गया है। जी शुगर की वजह से एवं हो गया, पहले बहुत जबरदस्त सेहत। तो भाई अगर ऐसे हो गया है तो आओ फिर होम्योपैथिक तरीका इलाज आपके लिए शफा की राह जो है मुतय्यन करता है अल्लाह के हुक्म से, वो है ग्लाइसरीनम। उसको आप इस्तेमाल करें। लिहाजा शुगर हो और शुगर के जितने आफ्टर इफेक्ट्स हैं उन सब को अल्हम्दुलिल्लाह कवर करने के लिए, जिस्म सुन्न हो रहा हो, पता नहीं चलता, अब कुछ साल एक पाँव सुन रहेंगे हाथ और उससे अगले साल क्या होगा, अब अंगूठा कट गया, अब पहली उंगली, अब आधा पाँव। अब अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अल्लाह की कसम उस बंदे का जनाजा पढ़ाते हुए मैं रो पड़ा जिसको शुगर थी। डॉक्टर हजरात ने उसकी एक पाँव काटा, टखना निकाला, घुटना निकाला, पूरी टांग निकाल दी। दूसरी को शुरू हो गए। अब वो छोटी बच्चों वाली चारपाई पर उसका जनाजा लेके आए। मैंने जब उसको दफन करते हुए पूछा ये इतनी छोटी कब्र, बंदा तो मैंने समझा फलां चौधरी साहब का भाई है, तो वो तो बहुत बड़े हैं। कहते जी शुगर की वजह से डॉक्टर राज ने दोनों टांगें काट, इलाज नहीं किया और ना बताया कि हमारे पास इसका इलाज नहीं है। आओ शुगर के तमाम आफ्टर इफेक्ट्स के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ग्लाइसरीनम दवाई है। लेकिन क्यों में देंगे, 3200 में को देंगे, 1mcm में हम देंगे ही नहीं। और भाई एक 60 साल से बेचारा शुगर का मरीज एक केमिकल खा रहा है जिससे उसको हार्ट अटैक हो गया, गुर्दे फेल हो गए, वो कब्र की तरफ जा रहा है और होम्योपैथिक किसी बात नहीं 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 1mcm, ये हैंड ग्रेनेड है, ये कलाशनकोफ है, ये ड्रोन हमला है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जनाजे का ऐलान इंशाअल्लाह होम्योपैथिक डॉक्टरों का बाद में किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम।